अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। अगर ठीक है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को लास्ट तक देखा करें। तो आप शॉर्ट वीडियो आज मैं बना रहा हूँ। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं तोते रख रहा हूँ। तो आप ये देख सकते हैं और ये सारा किचन है मेरा। सॉरी व्यूअर्स। तो आप वहाँ देखिए कितनी सारी पैरट्स हैं। वहाँ पर आप देख सकते करके दिखाता हूँ। वहाँ पर आप देखिए कितनी ज़्यादा पैरट बैठी हुई हैं। तो अभी मैं ये मेरे पास मटकी हुई पड़ी है थोड़ी सी। तो अब